Dalat city, much known for a romance as it is a honeymoon place for Vietnamese people. तो चलिए आज का वीडियो शुरू करें। अभी हमने मुने से 7 AM की बस ली है जो हमें पहुंचाएगी 3 घंटे में, यानी कि अराउंड 11 आसपास हम पहुंच जाएंगे। और वहां पे मैं 3 दिन रुकने वाली हूँ और एक्सप्लोर करने वाली हूँ। बहुत ही मज़ा आने वाला है क्योंकि वो हिल स्टेशन है वियतनाम का और वहाँ पर ठंड होगी, गर्मी नहीं होगी यहाँ की तरह। मुने में तो बहुत ज़्यादा ही गर्मी थी। सिर्फ 2 दिन रुकी मैं यहाँ पर। कुछ मॉर्निंग में खाने को मिले कि नहीं, इसलिए लास्ट सीट में लिए हैं क्योंकि बाकी अवेलेबल ही नहीं थी। कल शाम को बुक की फिर भी अवेलेबल नहीं थी क्योंकि अभी अर्ली मॉर्निंग जाना है ना, इसलिए अर्ली मॉर्निंग में बहुत सारे बुक करने वाले होते हैं। तो अभी मैंने जो हॉस्टल बुक की है वो बस जहाँ से ड्रॉप करती वहाँ से 1 किलोमीटर ही दूर थी। सो हम जल्दी बाय वॉक ही पहुँच गए यहाँ पर। लेट मी शो यू द हॉस्टल। और यहाँ से सिटी भी बहुत ही अच्छा दिखता है। डेलवोडी NH3 एंड दिस द एंट्रेंस। हेलो। दैट्स हाउ आवर डोम लुक्स लाइक। यहाँ से ऊपर जाने के लिए है, ऊपर भी 3 बेड्स है, यहाँ सब ऊपर जा सकते हो। ये मेरा वाला, ये एना का, और यहाँ पे भी एक है गर्ल। एंड यू विल गेट अमेजिंग सिटी व्यू फ्रॉम द हॉस्टल। हाय, आई एम थाई। अभी मैं दलात बैकपैकर्स हॉस्टल में हूँ और ये होस्ट है, बहुत ही अच्छे होस्ट है। अगर आप दलात आते हो तो यहाँ पे ज़रूर आना। थैंक यू। बारिश रुक गई है तो अभी हम जा रहे हैं क्रेजी हाउस। क्रेजी हाउस। अगर आप दलात आते हो तो यहाँ पे ज़रूर रहना। रियल इट्स क्रेजी बट आई लव दिस प्लेस। बिहाइंड स्टोरी क्या है कि थोड़े साल पहले एक आर्किटेक्चर था यहाँ पे, उसको थोड़ा एक्सपेरिमेंट करना था तो उसके लिए उसने ये बनाया हाउस रहने के लिए। बट ये इतना क्रेजी बनाया ना हाउस, तो अभी यहाँ पे लोगों को रेंट पे स्टे भी देते हैं लाइक अ होटल। और ऐसे आप सिर्फ विजिट भी कर सकते हो लाइक मैंने की अभी। और उसके लिए वो 60K चार्ज करते हैं। 60K यानी 200 रुपीज़ इन इंडियन करेंसी। बट इट्स सच ब्यूटीफुल। तो क्रेजी हाउस से हम यहाँ पे वेजिटेबल मार्केट है वहाँ पे अभी आए। तो अभी मैंने पाइनएप्पल ऑर्डर किया और इट्स सो सेटिस्फाइंग क्योंकि ऑलमोस्ट 5 किलोमीटर तो हमने क्रेजी हाउस में वॉक कर ही लिया होगा। मज़ा आ गया आफ्टर 1 सिप। तो जूस तो पी लिया अभी हमने और अभी भूख लगी है तो वापस जो दोपहर को जो रेस्टोरेंट में आए थे वहाँ पे भी वापस आ गए कुछ खाने के लिए। और अभी फाइनली ओपन है तो कुछ खाने को मिलेगा। सो हमें वेलकम टी में ये मिला है। और हमारा फूड आ गया है। दिखने में तो बहुत ही डिलीशियस लग रहा है। लेट्स ट्राई। तो खाना हो गया और अभी हम नाइट मार्केट के लिए जा रहे हैं। तो अभी मेरे पीछे है स्ट्रीट मार्केट और आई थिंक मैं आ ही गई हूँ स्ट्रीट मार्केट में। पीछे से भी शॉप्स है, स्ट्रीट फूड भी स्टार्ट हो गया है। बहुत ही टेस्टी लग रहा है। आई वांट टू ट्राई। अभी वैसे तो मैं खा गई पर फिर भी थोड़ी देर बाद आई विल ट्राई। यहाँ पे सभी कलर्स की हैट है और सभी डिजाइन की। देखो तो सही कितनी क्यूट और सभी डिफरेंट डिजाइन की है।
बाद वहाँ पे दलात फेस्टिवल चल रहा था, तो उसको देखने के लिए थोड़ी देर रुक गए थे। नेक्स्ट डे मॉर्निंग हम वापस निकल पड़े थे घूमने के लिए। सबसे पहले गए थे हम दतनला वाटरफॉल, तो चलिए चलते हैं। सो दतनला वाटरफॉल का जो लोकेशन मैप पे दिखा रहा है, उससे थोड़ा पहले ही वो आ जाएगा, मतलब पूरा बोर्ड ही दिखेगा आपको। मैं आपको दिखा देती हूँ कैसा दिखेगा। तो बोर्ड ऐसा दिखेगा और उसके लेफ्ट हैंड साइड में ही आपको जाना है टिकट लेने के लिए, और टिकट लेके इस तरफ से नीचे जाना है। 3 तरीके से आप आ सकते हो। रोलर कोस्टर से आ सकते हो, या फिर आप बाय वॉक जा सकते हो, और या फिर आप जिप लाइनिंग करके नीचे जा सकते हो। जिप लाइनिंग और वो सब एक्टिविटी के 350 VND है। VND मतलब अराउंड 1000 रुपीज़। हाँ, एंड अगर आपको ये जो कार है उससे आपको नीचे जाना है, तो उसके हो गया अराउंड 500 रुपीज़। और बाय वॉक ही आपको जाना है तो सिर्फ आपको एंट्री टिकट ही लेनी है, और जो 50K की है, मतलब अराउंड 150 रुपीज़। अभी हम जा रहे हैं, एक पगोड़ा है यहाँ पर, वहाँ पे जा रहे हैं, जो सिटी सेंटर से आई थिंक 4 किलोमीटर दूर है। ये पगोड़ा में 49 मीटर लंबी ड्रैगन टेल है, और ये 12,000 बोतल से बना हुआ है। ये सब जो है वो सब कुछ बोतल से बना हुआ है। कैन यू सी, 12,000 बोतल से बनाया हुआ है। क्या आपको डिफरेंस पता है पगोड़ा एंड टेम्पल का? पगोड़ा होता है वो सिर्फ बुद्धा का होता है, बुद्ध भगवान का, और जो टेम्पल होता है उसमें अलग अलग हमारे जो गॉड है, कृष्णा, गणेश, वो सब अलग अलग भगवान का होता है। तो अभी हम बाहर आके योगा ट्राई किया, और टेस्टी है। आप ट्राई करना हो तो जो प्लेन है वो मत ट्राई करना, आप माचा का जो है वो ट्राई करना, वो बहुत ही टेस्टी है। हमने 2 अलग अलग फ्लेवर्स लिए और उसमें से माचा वाला बहुत ही टेस्टी था। तो अभी हम खा रहे हैं। You will remember moments like this forever. इट्स सो ब्यूटीफुल, और आपको भी यहाँ पे आना चाहिए। एंट्री टिकट 100 के थे, मतलब 300 के आसपास थी सिर्फ। केबल कार अभी खाली जा रही है क्योंकि अभी उतने सारे लोग नहीं है। मॉर्निंग में ज़्यादातर लोग आ जाते हैं, और ये 2 घंटे का बीच में ब्रेक लेते हैं, 11 बजे से लेके 1 बजे तक का। सो 1 बजे के बाद आना, या फिर 11 बजे के पहले जब मॉर्निंग में ओपन होता है अराउंड 7:30 और 8, तो तब आ जाना। एंड ये बहुत ही लंबा रूट है आई थिंक, है ना? इट्स टू लॉन्ग। Yeah. आई थिंक इट्स 3 किलोमीटर और समथिंग। It's a very long route. You can see the. Whole mountain and everything you can see. So, केबल कार का जो ड्रॉप स्टेशन होता है उसी के पास है मोनेस्ट्री। तो अगर आप आओ तो केबल कार करते हो, उसके साथ आप मोनेस्ट्री पे आ सकते हो। जैन मोनेस्ट्री समथिंग नाम है कुछ उसका। अभी अंदर जा रहा हूँ।
हम वापस जा रहे हैं कुछ खाने के लिए। उसके बाद हम वापस गए थे हॉस्टल, फ्रेश होके आ गए हम मेज़ बार में, जो कि बहुत ही फेमस है यहाँ पर। तो चलिए गाइस, ये वीडियो को यहीं पे एंड करती हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक, कमेंट एंड शेयर, एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।